हमारे देश भारत में कुछ लोग कई तरह के अंधविश्वास में बिलीव करते हैं, जैसे बिल्ली का रास्ता काटना, आंख का फड़कना या छींक का आना। और कोई नया काम करने के प्रारंभ में अगर किसी को छींक आ जाए तो उस काम को या तो किया ही नहीं जाता है या फिर कुछ समय के लिए पोस्टपोन कर दिया जाता है। चाइना में तो इन दिनों स्नीजिंग को लेकर ये अंधविश्वास है कि स्नीजिंग अच्छा शगुन है या बुरा, ये डिपेंड करता है कि आप कितनी बार छींकते हैं। मान लीजिए अगर आप एक बार छींकते हैं तो इनका मानना है कि कहीं ना कहीं कोई आपको बीमार बोल रहा है। अगर आप 2 बार छींकते हैं तो शायद आप कुछ भूल गए हैं। अगर आप 3 बार छींकते हैं तो इसका मतलब है कि कोई आपसे प्यार करता है। और अगर 3 बार से ज्यादा छींकते हैं तो आपको ठंड ने पकड़ लिया है और आपको जल्द से जल्द डॉक्टर से मिलना चाहिए। इसके विपरीत कई कंट्रीज में छींक आने पर छींक के साथ ब्लेस यू बोलना भी पसंद करते हैं, ताकि छींक के भद्देपन को वो ब्लेसिंग में बदल सकें। स्नीजिंग यानी छींक हमारे जीवन की एक ऐसी घटना है जो सरप्राइजली हमारे पूरे शरीर को अचानक कहीं भी कभी भी हिलाकर रख देती है। और इसकी रफ्तार लगभग 150 किलोमीटर प्रति आवर होती है, लेकिन आमतौर पर लोग इसको भद्दा समझते हैं। और ऐसी ऑकवर्ड सिचुएशन में जाने से बचने के लिए लोग अपनी स्नीजिंग यानी छींक को ही रोकने की कोशिश तक करते हैं। क्या आपको भी लोगों के बीच स्नीजिंग भद्दी लगती है? और क्या आप भी चाहते हैं कि छींक आपको कभी आए ही नहीं? आइए इमेजिनेशन के सागर में गोते लगाते हैं और जानने की कोशिश करते हैं क्या होगा अगर हम स्नीजिंग को हमेशा के लिए रोक दें। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका सिंपली अमेजिंग वर्ल्ड चैनल पर। हम लगभग 23,000 बार रोजाना सांस लेते और छोड़ते हैं। 24/7 सांस लेने की प्रोसेस बिना रुके चलती रहती है, जिसमें ली जाने वाली ऑक्सीजन के साथ साथ हमारी नाक, गले और लंग्स में अननेसेसरी पार्टिकल, डस्ट, बैक्टीरिया और भी ना जाने कितने ही पार्ट्स आ जाते हैं। इन सबको हमारी बॉडी से बाहर निकालने के लिए हमारे लंग्स में धीरे धीरे प्रेशर क्रिएट होता है, जिसे हम स्नीजिंग के जरिए झटके के साथ बॉडी से बाहर निकाल देते हैं। और ये प्रोसेस ऐसे ही चलती रहती है। जब जब ये कचरा हमारे शरीर में इकट्ठा होता है तब तक हम छींकते हैं और इनको बाहर निकाल देते हैं। एक स्टडी के अनुसार हमारा छींकना ठीक वैसा ही है जैसे किसी कंप्यूटर में एरर आ जाने पर वो रिस्टार्ट हो जाता है और सारे एरर डिलीट हो जाते हैं। ठीक वैसे ही छींक के साथ भी होता है। हम एज एन एवरेज हर दिन लगभग 4 बार छींकते हैं और इससे खांसी, बुखार, सर्दी और भी कितनी ही बीमारियों के इन्फेक्शन, फ्लू को हम फैलाते हैं। लेकिन अगर हम छींकना बंद कर दें तो इस तरह के वायरस भी फैलना कम हो सकते हैं और इसका रिजल्ट ये होगा कि इन बीमारियों के मरीजों में भी जबरदस्त कमी आएगी। हो सकता है कि आप सोचें कि जब इतनी सारी बीमारियों की फैलने की जड़ छींक ही है तो इसे रोकना या कंट्रोल करना तो हम इंसानों के लिए फायदेमंद साबित होगा। लेकिन रुकिए दोस्तों, छींक हमारे लिए महत्वपूर्ण भी है, क्योंकि अगर हमने छींकना बंद कर दिया तो आपके फेफड़ों में रुकने वाली गैस, डस्ट आदि से 24 गुना ज्यादा प्रेशर क्रिएट हो जाएगा और कई महीन बारीक मसल्स जो आपकी आंखों और ब्रेन में छींकने के कारण बैलेंस्ड रहती हैं, कुछ सालों में फट सकती हैं, जिससे आपकी आंखें लाल हो जाएंगी और ब्रेन की नसों के फटने से आपको ब्रेन हेमरेज, लकवा जैसी बीमारी का सामना भी करना पड़ सकता है। साथ ही छींक रुक जाने पर फेफड़ों में एयर बबल्स क्रिएट हो जाएंगे, जिन्हें बॉडी से बाहर निकालना बेहद कठिन होगा और इनसे अनगिनत बीमारियां शरीर में घर कर जाएंगी, जिससे आपकी सेहत खराब होना निश्चित है। 2019 में ब्रिटेन में एक व्यक्ति ने छींक को रोकने की कोशिश की, जिसका असर ये हुआ कि छींक रोकने के कारण उसके गले के पिछले भाग की एक नस फट गई और उसके फेफड़ों के टिश्यू में एयर बबल्स फंस गए, जिनको अलग नहीं किया जा सकता। दर्द और इंटरनल ब्लीडिंग के चलते उसे 1 हफ्ते हॉस्पिटलाइज तक होना पड़ा था और साथ ही खाने के लिए ट्यूब यानी नली का यूज करना पड़ा और दर्द को कम करने के लिए एंटीबायोटिक दवाओं का सहारा लेना पड़ा। मेडिकल साइंस के अनुसार स्नीजिंग एक नॉर्मल प्रोसेस है जिसको रोका नहीं जा सकता, पर फिर भी अगर हम सब छींकना रोक देते हैं तो जितने मरीज सर्दी, खांसी और फ्लू के कम होंगे, उससे कहीं ज्यादा पेशेंट आंखों और कान की समस्याओं के चलते बढ़ जाएंगे। आंखों में जलन और दर्द एक आम बात हो जाएगी। लोग डॉक्टर के पास जाएंगे कि उनको प्रॉपर छींक आ जाए और इसके लिए वो प्रेयर तक करेंगे। नॉर्मली छींकना हमारे लिए उतना ही जरूरी है जितना सांस लेना। हो सकता है कभी कभी आपको स्नीजिंग खराब लगती हो, लेकिन हमें खुश होना चाहिए कि इसके कारण ही लाखों जर्म्स हमारे शरीर से बाहर निकल जाते हैं और हमारा शरीर
तरोताजा हो जाता है। उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।